अबे वो कीडा निच्चे वाले दात पर खड़ा होकर उपर वाले दात को कुतरता था अब देखता हूँ का खड़ा होता है साला डॉक्टर साब पलास्टिक सरजरी करवानी है कितना खर्च होएगा तीन लाख रुपे लग जाएंगे पलास्टिक मैं दे दियू तो फिर फैवी कॉल भी ले आना फिर इमें चिपका दूँगा नरजे एक गिलास पानी चाहिए था प्यास लगी है क्या ना गळा चेक करूँगा लीख तो नियो रहा अब क्या तकलीफ है डक्टर जाब मन्ने सांस लेन में तकलीफ हो अज है कितने बजे उठते हो आठ बजे जरा जल्दी उठा करो राम देव के लोग सुबा पाँच बजे उठकर सारी आक्सिजन खीच लेते हैं नीलम इनको चेक करो एक लंबी सी सांस लो ले लंबी सांस ले ली क्या मैसूस हुआ मज़ा आए गया कोड़ सा सैंट लगाया करे है जी सा दे दिया चुप रहे बत्तमीज बेड़ से मुँ आड़ा मैं एक महिने से रोज पचास रुपे की दौई ले रहा हूँ पर कोई फाइदा नहीं हुआ कोई बात नहीं भाई साब कोई बात नहीं कल से मैं तुम्हें 40 रुपे की दौई दौई दौँगा 10 रुपे का फाइदा होगा ठीक है ठीक है पर डाक्टर साब एक बात बताओ मेरे को तो खासी थी फिर आपने मौशन लगने वाली दौई क्यों दे दी वो इसलिए तू अब खासने से पहले सो बार सोचे का ठीक है ठीक है डाक्टर साब मेरे इस मोटे पेट का कुछ करो इसका तो सिर्फ एक ही इलाज है वो क्या डाक्टर साब तुम रोज सुबै दो ही रोटियाँ खाया करो ठीक है पर एक बात बताओ डाक्टर साब ये दो रोटियाँ खाने से पहले खानी है या खाना खाने के बाद में ओहो चल रोटियों को शोड़ो, स्वश्थे के लिए आप रोज अक्सरसाज किया गरो डाक्टर सहाब, मैं रोज फुटवाल खेलता हूँ, किरकेट और टेनिस भी खेलता हूँ अच्छा ये बताओ, तुम रोज कितनी देर खेलते हो? जब तक मुबाल की बैटरी खतम नहीं हो जाती ओहो, बड़े मूर रखो, यार तुम तो पागल हो गए हो, कैसे हुए? मैंने एक विद्वा से शादी की, उसकी जवान बेटी से मेरे बाप ने शादी की तो मेरी वो बेटी मेरी मा बन गई, उसके घर बेटी हुई, तो वह मेरी बहन हुई, मगर मैं उसकी नानी का शोहर था, इसलिए वह मेरी 89 भी हुई, इसी तरह मेरा बेटा अपने दादी का भाई बन गया, और मैं अपने बेटे का भाणजा, और मेरा बाप मेरा दामाद ब दादा का शाला बन गया , और आपए चुप कर मुझे भी पागल आएं क्या मैं द्वाय लिखता हूं डॉक्टर साब दवाय जरूर लिखो यहीं कड़वी मत लिखना अरे। चुपकर भट डॉक्टर साब दवाय जरूर लिख दो पर कड़वी मत लिखना रमत तरीखातर एक किलो जलेबी लिखते हूँ बैट जा जादा मत बोल डाक्टर साब परचे पर ऐसा क्या लिखते हो जो सिर्फ मेडिकल स्टोर वाले ही समझ पाते हैं मैं लिखता हूँ मनना तो लूट लिया और तू भी लूट ले लिखते हूँ मनना तो लिखते हैं